समर्थ और आज हम देख रहे हैं आराध्यन समर्थ चौधरी यूट्यूब चैनल। तो आज आपके लिए एक नया वीडियो लाए और मैं मेरे भाई को बुलाना चाहता हूँ इस वीडियो के बारे में बताने। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आराध्य और आज आप देख रहे हैं आराध्यन समर्थ चौधरी यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज आपके लिए मैं एक नया वीडियो लाया हूँ। तो दोस्तों अभी तो हम आपके लिए क्राफ्ट वीडियोस ला रहे हैं। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक क्राफ्ट से बनाने वाली चीज़ जैसे कि हाउ टू मेक अ पेपर बोट एट होम। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम इस एक क्राफ्ट पेपर लेंगे स्क्वायर शेप का, इसे हम ऐसे करेंगे। तो दोस्तों ये हमने पहले इसके ऐसे कर दिया, फिर इसे ऐसे कर दिया, ये छोटा सा स्क्वायर बन गया है, ये 4 फोल्डेड हो गया है। फिर हम ऐसे रखेंगे इसको और फिर दोस्तों सिर्फ एक ही को लेना है, इसको ऐसे। और दोस्तों इस साइड पे ऐसे 3 है, 1 2 और 3, तो इसे हम एक साइड कर देंगे और बस बहुत आसान है, ये हो गया। ऐसे काइट शेप में आपको करना है। और अगर आप कभी मकर संक्रांति स्कूल में अगर आपको कोई एक्टिविटी हो तो आप ऐसे काइट भी दिखा सकते हैं। और बस ये हो गई हमारी बोट तैयार। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से बोट फिर अभी हमारे पानी के ऊपर चलेगी। तो दोस्तों अभी हम देखते हैं। तो थैंक यू दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि मैंने ये बोट बना लिया दोस्तों। तो दोस्तों अभी के लिए तो मैं चलता हूँ, पर आऊँगा लेके आपके लिए नए वीडियो लेके। तो अभी के लिए चलता हूँ और हमारे चैनल को देखते हैं और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।